सभी उदयपुर वासियों से मैं ये अपील करना चाहूँगा कि कल एक सरकार के निर्देशों पे ब्लैकआउट की एक मॉक ड्रिल का आयोजन किया जाएगा 7 मई बुधवार को। इस ब्लैकआउट की मॉक ड्रिल के अंदर एक सायरन की आवाज़ सुनाई देगी शाम के वक्त, और उस सायरन की आवाज़ सुनने के पश्चात सभी से मेरी अपील रहेगी, आग्रह रहेगा कि सभी स्वेच्छा से अपने लाइट के सोर्सेस को, सभी प्रकार के जो प्रकाश के सोर्स हैं उनको बंद कर दें। इसमें उनकी लाइट्स, उनकी जो गाड़ियां हैं वो भी इसमें शामिल है। तो यदि आप रोड पे ड्राइव कर रहे हैं तो गाड़ी भी एक बार साइड में लगा के उसको भी एक बार लाइट बंद करें। ये एक मॉक ड्रिल है, एक अभ्यास है, और इसका पर्पस ये है कि हम आपात स्थितियों में किस प्रकार से रिस्पॉन्ड करते हैं, प्रशासन, सरकारी विभाग और सभी जो पूरी आम जन है वो इमरजेंसी सिचुएशंस में एक मॉक ड्रिल के रूप में इसका एक अभ्यास हो, उसके लिए किया जा रहा है। किसी प्रकार की इसमें घबराने की, पैनिक की आवश्यकता नहीं।